अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, मेरी आवाज़ आ रही है? अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी उस्ताद, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन अम्मा बाद फाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सिही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अम्री वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين। مگر جو چوری کر لیتا ہے سننے کی بات کو فَأَتْبَعَهُ شِهَابٌ مُبِينٌ پس پیچھے لگ جاتا ہے اس کے شِهَابٌ مُبِينٌ ایک انگارہ واضح۔ تو کل ہم نے ستاروں کے بارے میں پڑھا اور ستاروں کے دو بڑے مقاصد ہم نے پڑھے۔ ایک مقصد ستاروں کا آسمانوں کی زینت ہے، آسمان دنیا کی زینت ہے، جس طرح سورہ ملک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ، ہم نے آسمان دنیا کو چراغوں سے زینت دی، یعنی ستاروں سے، سیاروں سے، وہ ہمیں چمکتے نظر آتے ہیں، اسی لیے یہاں ان کو بروج کہا گیا ہے۔ دوسرا بڑا مقصد ستاروں کا جو یہاں بیان ہوا کہ ستاروں کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے آسمان کو محفوظ کیا ہوا ہے شیطانوں سے، شیطان بات سن سکیں۔ پہلے شیطان زیادہ باتیں سن لیتے تھے آسمان میں موجود فرشتوں کی، آسمان میں کان لگا کر بیٹھتے تھے، جگہ مقرر کر رکھی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد، نبی بننے کے بعد یہ سلسلہ محدود کر دیا گیا، لیکن ابھی بھی شیطان آسمانوں میں جگہ بنا کر بیٹھ جاتے ہیں، کان لگاتے ہیں۔ تو پھر ستارے یا شہاب ثاقب، وہ اللہ ان کے اوپر مارتے ہیں اور وہ شیطانوں کو جلا کر راکھ کرتے ہیں۔ یہ ایک عام، اللہ تعالیٰ نے آسمانوں کی حفاظت کی ہے شیطانوں سے، لیکن اس کے باوجود بھی کوئی شیطان سن لیتا ہے بات اور وہ شہاب ثاقب لگنے سے پہلے وہ بات نچلے شیطان تک، کاہن کے منہ تک پہنچا دیتا ہے، جس طرح کل ہم نے حدیث مبارکہ پڑھی کہ وہاں سے بات وہ ساحر یا کاہن کے منہ تک پہنچ جاتی ہے، کاہن تک پہنچ جاتی ہے جنہوں نے شیطانوں کو قابو کیا ہوتا ہے۔ تو پھر وہ کاہن، وہ نجومی اس بات کے اندر وہ خود بھی جھوٹ ملاتا ہے اور یہ شیطان بھی اس آسمانوں سے سنی ہوئی بات کے اندر یہ شیطان بھی جھوٹ ملاتا ہے۔ تو اب وہ کاہن کی بہت ساری باتیں جھوٹی ثابت ہوتی ہیں، کیونکہ وہ اٹکل پچو سے جھوٹ کے نتیجے میں کی گئی ہوتی ہیں، لیکن کوئی بات صحیح بھی ہو جاتی ہے، لیکن لوگ اس ساری جھوٹی باتوں کو ایک طرف رکھ کر وہ کہتے ہیں دیکھو وہ فلاں نجومی نے فلاں وقت یہ بات کہی تھی اور دیکھو اس کی فلاں بات پوری ہو گئی۔ تو لوگ پھر اس نجومی کے پاس زیادہ جانا شروع کر دیتے ہیں، اس کو بڑی پہنچی ہوئی سرکار سمجھتے ہیں، حالانکہ وہ سچی بات، وہ ایک اٹکل بھی ہو سکتا ہے اس نجومی کا، اور یہ بھی ممکن ہے کہ وہ بات ہو جو اس شیطان نے آسمانوں سے سنی ہو اور اس نے شہاب ثاقب لگنے سے پہلے پہلے نیچے پہنچا دی ہو۔ یہ پوری تفصیل کل ہم نے صحیح بخاری کی حدیث کی روشنی میں ہم نے یہ پوری تفصیل پڑھی۔ تو اللہ تعالیٰ نے ستاروں کے ذریعے آسمانوں کی حفاظت کی ہے شیطانوں سے عمومی طور پر، لیکن کبھی کبھی کوئی شیطان کوئی بات اچک لیتا ہے، اسی لیے فرمایا آگے اِلَّا مَنِ اسْتَرَقَ السَّمْعَ، اللہ نے حفاظت کی ہے مگر جو چوری کر لے سننے کی بات، یعنی جو شیطان سننے کی بات چوری کر لے فرشتوں کی، مَلَأُ الْأَعْلَى جن کو کہتے ہیں آسمانوں کے بلند فرشتے، سورہ صافات میں انہیں الملأ الاعلیٰ کہا گیا،
कोई शैतान मलाउल आला की बात सुन ले तो उसके पीछे शहाबे साकिब लग जाता है, उसको जलाकर राख कर देता है। लेकिन कभी कभी शहाबे साकिब से वो बच निकलता है, कभी कभी शहाबे साकिब लगने से पहले वो बात नीचे पहुंचा देता है। तो वो एक बात सच्ची भी हो जाती है और उसकी वजह ये भी हो सकती है, और उसकी वजह एक ज़न्नो तखमीन भी हो सकती है। जैसे मैंने कहा, ये बहुत गहरी बात है और ये बात हमें पता होनी चाहिए। अगर देखिए, ये कहानत और ये मुस्तकबिल की बातें बताना, ये काम जायज़ है ही नहीं। अगरचे किसी शख्स ने शैतानों को अपने काबू में किया हो और शैतानों से इस किस्म का काम लेता हो और शैतान उसे कोई बातें बता भी दें, शैतान ख़ुद उन बातों के अंदर सो झूठ भी मिलाते हैं, वो काहिन भी उसके अंदर झूठ मिलाता है, और उन बातों में से कोई एक बात सच्ची भी हो सकती है, तो एक सच्ची बात या बाद सच्ची बातें मुख्तलिफ मौक़ों पर साबित हो जाना, ये भी काहिन की कहानत के सही होने की दलील नहीं है। ये भी किसी नजूमी के इस अमल के सही होने की दलील नहीं है। अल्लाह ताला ने इस अमल से हमें मना किया है, और काहिन और नजूमी के पास इम्तिहान लेने के लिए जाना भी, चाहे हम उसकी तस्दीक करें या ना करें, चेक करने के लिए खेल कूद के चक्कर में हम चले जाएं, वो भी जायज़ नहीं है। उसकी भी कड़ी सज़ा है, जिससे मैंने कल आपको हदीस मुबारक बयान की थी कि ऐसे शख्स के 40 दिन का अमल कबूल नहीं होता, नमाज दीगर अमाल कबूल नहीं होते। और अगर वो तस्दीक भी कर दे, वो उस पर एतकाद भी रखना शुरू कर दे, तो फिर तो गोया कि दीन इस्लाम से ही एक बंदा हाथ धो बैठता है। वली याज़ु बिल्ला फ़कत कफ़र बिमा उन्ज़िला अला मुहम्मद, ऐसा शख्स गोया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतरने वाले दीन का वो मुनकिर हो जाता है। हदीस मुबारक आपके सामने रख देता हूँ। ये हदीस मुबारक है, सैयदना अबू हुरैरा से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अता अर्राफन औ काहिनन, जो बंदा किसी काहिन या नजूमी के पास आए, फसद्दकहु फीमा यकूलू, जो वो काहिन कहता है वो उसकी तस्दीक कर दे, वो उसके ऊपर अब इतमाद करना शुरू कर दे। तो काहिन के पास जाता है वो, उस काहिन पर, ये बड़ी पहुंची हुई सरकार है, वो तस्दीक करना शुरू कर दे, फ़कद कफ़र बिमा उन्ज़िला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतरने वाली वही का इनकार कर दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतरने वाला दीन, आप पर दीन उतरा है कुरान और सुन्नत की सूरत में, वो कुरान और सुन्नत का मुनकर होकर वो कहानत और नजूमियों पर ईमान लाने वाला हो गया है। यह मुसनद अहमद की, मुसदरक हाकिम की हदीस है, और कहा जाता है कि यह हदीस सही बुखारी सही मुस्लिम की शर्त पर है। तो यहाँ से पता लगा कि ये दो बड़े मकासद हैं सितारों के, एक आसमान दुनिया की जीनत और एक आसमानों में आकर शैतान फरिश्तों की बात सुने, तो उन शैतानों से हिफाजत। यही बात अल्लाह ताला ने सूरह साफ़ात में भी, जैसे मैंने जिक्र किया, बयान फरमाई है। सूरह साफ़ात में अल्फाज ये हैं, अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्ना ज़य्यन्ना समाअ दुनिया बिज़ीनतिन लिलकवाकिब, बेशक हमने जीनत दी आसमान दुनिया को। यहाँ सूरह साफ़ात में भी आसमान दुनिया की बात है, जैसे मैंने कल भी जिक्र किया था कि ये सारे सितारे, ये सारे चराग, ये सारी जो रोशन चीज़ें हैं हमें जो नज़र आती हैं, ये सारे के सारे, ये सितारे हों, ये सैारे हों, ये जो भी हैं, ये चीज़ें चमकदार जो हमें नज़र आती हैं, तो ये आसमान दुनिया से नीचे नीचे हैं। तो हमने आसमान दुनिया को जीनत दी है, बिज़ीनतिन लिलकवाकिब, सितारों की जीनत, जीनत दी है सितारों से। वहिफ़, तो एक मकसद सितारों का जीनत हुई, वहिफ़ मिन कुल्ली शैतान मारिद, दूसरा मकसद हर सरकश शैतान से हिफाजत, यानी आसमानों की हिफाजत, के शैतान आसमानों पे जाकर फरिश्तों कान लगाकर फरिश्तों की बात सुने, तो उससे हिफाजत। ला यसमऊन इलल मलअ अलआला, मज़ीद वज़ाहत अगली आयत में, नहीं वो सुनते मलअ अलआला को। मलअ अलआला से क्या मुराद है? फरिश्ते। अब वो फरिश्तों की बात फिर सुन नहीं सकते अब शैतान, इन सितारों, इन शहाबे साकिब की वजह से। क्यों? वयुखज़फून मिन कुल्ली जानिब, अगर वो सुनने की कोशिश करते हैं तो हर तरफ से उनके ऊपर शहाबे साकिब गिरते हैं उन, और फेंका जाता है उन पर, मिन कुल्ली जानिब, हर तरफ से, दुहूरन, धुतकारने के लिए, उन्हें दूर करने के लिए। वलहुम अज़ाबुम वासिब, और उनके लिए चिमट जाने वाला अजाब है उन शैतानों के लिए। इल्ला मन खतिफ अल खतफता,
मगर इसके बावजूद जो उचक ले उचकने की बात, बाज़ बातें उचक भी लेते हैं इसके बावजूद भी उचक लेते हैं। और मैंने जैसा कल जिक्र किया ये अल्लाह के सिस्टम में खलल नहीं है, अल्लाह ने आजमाइश के लिए ये चीज़ रखी हुई है, फिर भी कोई शैतान कोई उचकने की बात उचक लेता है। फ़अतबाहु शिहाबुन साकिब, अब पीछे लग जाता है उसके दहकता हुआ अंगारा। अब दहता हुआ अंगारा उसने उसको मारना है बिलुमूम, वो उसको मार देता है, जलाकर राख कर देता है। कभी कभी कोई बच जाता है, अल्लाह बचा लेते हैं, कोई किसी के अंदर ज़ाती ताकत नहीं है, अल्लाह ही आजमाइश के लिए किसी को बिलुमूम मारे जाते हैं शैतान, कोई बच जाता है, या कोई ना भी बचे वो शहाबे साकिब लगने से पहले बात नीचे पहुंचा देता है, जैसे कल हमने वजाहत के साथ हदीस में पढ़ा। ये दो बड़े मकासद हो गए सितारों के। तीसरा बड़ा मकसद सितारों का वो है रास्ता दिखाना, रास्ता मालूम करना। सितारों की चाल से और सितार कौन सा सितारा इस वक्त कहाँ मौजूद है, इससे रास्तों को मालूम करने के अंदर मदद मिलती है। और ये बात अल्लाह ताला कुरान करीम में अल्लाह ताला ने ये बात कई जगह पर फरमाई है। एक जगह अल्लाह फरमाते हैं वबिन नजमी हुम यहतदून, के सितारों से लोग रास्ता पाते हैं, और सितारों से लोग रास्ता पाते हैं। सूरह नहल है, सूरह नहल में भी अल्लाह ताला ने सितारों के मकासद बयान किए हैं। तो यहाँ अल्लाह ताला ने सितारों का एक मकसद बयान किया, वबिन नजमी हुम यहतदून, सितारों से लोग हदायत पाते हैं, कुतबी सितारा और इस किस्म के सितारों से लोग, तजर्बाकार लोग ख़ास तौर पर, जब अब तो आलात आ गए हैं, अब आलात आने की वजह से लोग अब मज़ीद जो है अब सिर्फ आलात से आलात को इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं। जब आलात नहीं होते थे तो लोग नेचुरल चीज़ें इस्तेमाल करते थे, सितारे और लोगों को सितारों के बारे में बड़ा इल्म होता था। तो सितारों के बारे में ये मैंने जैसे कल जिक्र किया तजर्बे की चीज़ें, कोई इसमें ऐसे हरज की बात नहीं है अगर सितारों को ख़ुद मौसिर ना माना जाए और सितारों को अल्लाह की मखलूक माना जाए। तो ये तीन बड़े मकासद हैं सितारों के। एक मकसद हुआ आसमान दुनिया की जीनत, दूसरा मकसद हुआ शैतानों से आसमान की हिफाजत, और तीसरा मकसद हुआ रास्ता तलाश करना। तो ये तीन मकासद जो है वो सितारों से हासिल किए जा सकते हैं। तो सितारों को और मकासद के लिए इस्तेमाल करें या वो समझे सितारे ख़ुद मुअसर हैं तो ये बकायदा कुफर है। जैसे हदीस में आता है कि पुराने ज़माने में जब बारिश होती थी तो लोग समझते थे कि ये बारिश फ़लाँ सितारे के फ़लाँ बुर्ज में फ़लाँ मदार में फ़लाँ जगह जाने की वजह से बारिश हुई है, और ये बारिश सितारों की वजह से हुई है, सितारे ख़ुद मुअसर नहीं हैं। जो बंदा ये अकीदा रखता है तो वो अल्लाह के साथ गोया के इनकार करता है और सितारे पर ईमान लाता है। और जो बंदा ये समझता है कि नहीं बारिश के पीछे असल में असल मौसर ये सितारे नहीं हैं, असल तो अल्लाह ने बारिश की है बाकी, तो गोया कि वो शख्स फिर सितारों के साथ ईमान नहीं लाता, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ ईमान लाता है। तो ये सितारों के तीन मकासद हैं बड़े। कुरान करीम में जहाँ सितारों का जिक्र होता है, दीगर अल्लाह की मखलूकात का जिक्र होता है, आसमान का जिक्र होता है कई जगह पर, कई जगहों पर सितारों का जिक्र है, कई जगहों पर सूरज का जिक्र है, कई जगहों पर चाँद का जिक्र है, कई जगहों पर अल्लाह ताला की दीगर बड़ी बड़ी मखलूकात का जिक्र है। इन मखलूकात के जिक्र से एक तो अल्लाह ताला हमें ये दावत देते हैं और हमें तवज्जो दिलाते हैं कि हम अल्लाह की मखलूकात में और अल्लाह की निशानियों में गौर करें। अल्लाह ने इन चीज़ों को हमारे लिए मुसख़्खर किया है, हम इन चीज़ों से इन चीज़ों से फ़ायदा उठाने की बहुत सारी सूरतें हैं, क्योंकि अल्लाह ने इनको हमारे लिए मुसख़्खर किया है। वसख़्खर लकुम मा फिस समावाति व मा फिल अर्ध जमीअन मिन, जो कुछ आसमानों में है और ज़मीन में है अल्लाह ने इसको तुम्हारे लिए मुसख़्खर कर दिया है। ये सारा का सारा अल्लाह की ख़ास रहमत है, ये अल्लाह की ख़ास इनायत है, ये अल्लाह की तरफ से ये चीज़ें तुम्हारे लिए मुसख़्खर की गई हैं। जिस तरह दूसरी आयत में अल्लाह फरमाते हैं हुवल्लज़ी ख़लक़लकुम मा फिल अर्ध जमीअन, अल्लाह वो ज़ात है जिसने ज़मीन जो कुछ ज़मीन में है सारा का सारा तुम्हारे लिए पैदा किया। तो अब इंसान का काम ये है, इंसान इन चीज़ों को एक्सप्लोर करे, जितना इंसान इन चीज़ों में गौर व फिक्र कर सकता है इंसान इन चीज़ों में गौर व फिक्र करे, और इंसान इन चीज़ों से गौर व फिक्र करके अपने लिए फ़ायदे का सामान तलाश करे। लेकिन वो कोई ऐसा तरीका नहीं होना चाहिए जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिससे मना किया हो, जिसको हराम करार दिया हो, जिससे रोका हो,
इंसान इन चीज़ों से इस तरह करके फ़ायदा उठाना चाहे कि इंसान इन्हीं चीज़ों पर तवक्कुल करके बैठ जाए, इंसान सब कुछ इन चीज़ों को समझना शुरू कर दे। और जिस मकसद के लिए अल्लाह ने ये चीज़ें जिक्र की हैं कि इंसान इस कायनात में बिखरी अल्लाह की निशानियों में गौर करे, अल्लाह की निशानियों से फ़ायदा उठाए, लेकिन असल मकसद क्या है, ये जितनी बड़ी बड़ी मखलूकात हैं हमारे लिए फ़ायदा मंद हैं और इसके अंदर हमारे लिए बड़ी अजीबो गरीब चीज़ें हैं, हमारे लिए बड़ी निशानियाँ हैं, इन निशानियों से हमारे दिल में अल्लाह रब्बुल आलमीन की अज़मत और अल्लाह रब्बुल आलमीन की हैबत और अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ मोहब्बत हमारी बढ़नी चाहिए, अल्लाह की अज़मत हमारे दिलों में जागुजी होनी चाहिए। कि जब अल्लाह की मखलूकात इतनी बड़ी हैं तो इन मखलूकात का खालिक इतना बड़ा होगा, ये मेन मकसद है कुरान करीम में जब अल्लाह ताला कायनात और कायनात में बिखरी चीज़ों पर गौर व फिक्र करने की दावत देते हैं। वो चीज़ें मकसूद भी ज़ात नहीं हैं, वो चीज़ें उन चीज़ों पे अल्लाह कहते हैं गौर करो, कुल सीरू फिल अर्ज, ज़मीन में सैर करो, ज़मीन में सेहत करो, इन चीज़ों में अल्लाह ताला बार बार गौर करने की दावत देते हैं। इन फ़ी खल्क़ समावाती वल अर्ज़ वख्तिलाफ़ लैल व नहार लआयात, आसमान व ज़मीन की तख्लीक में रात और दिन के आने जाने में बड़ी बड़ी निशानियाँ हैं अक्लमंदों के लिए। الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض, جو کھڑے بیٹھے لیٹے اللہ رب العالمین کا ذکر کرتے ہیں اور آسمان و زمین کی تخلیق میں غور کرتے ہیں, آسمان و زمین کی تخلیق ہو دیگر اللہ کی مخلوقات ہوں, ان چیزوں میں غور کرتے ہیں اور ان چیزوں میں غور کر کے نتیجہ کیا نکالتے ہیں, ربنا ما خلقت هذا باطلا, اللہ کی عظمت ان کے دلوں میں جاگوزی ہوتی ہے اور وہ کہتے ہیں اللہ نے یہ چیزیں فضول پیدا نہیں کی, اللہ نے یہ چیزیں کیوں پیدا کی, اللہ نے یہ سب چیزیں ہمارے لیے مسخر کیوں کی ہیں, ہمارے اندر کیا اتنے سرخاب کے پر لگے ہیں کہ اللہ نے ہمیں پوری کائنات کا شہزادہ بنا دیا, اللہ نے ہمیں اس زمین کا خلیفہ بنا دیا. تو انسان اپنی تخلیق کے مقصد میں غور کرتا ہے اور انسان اپنے اور خالق کے جو تعلق ہے اس کو مضبوط بناتا ہے, اور اللہ کی عظمت جو قرآن کا ایک بڑا مقصد ہے, اللہ کی معرفت, اللہ کی پہچان, اللہ کی عظمت, اللہ کی توحید, وہ انسان کے ذہن میں وہ آ جائے, یہ اصل میں ان بڑی بڑی نشانیوں کا مقصد. عرش کا ذکر ہے قرآن میں, عرش کا ذکر اس لیے کہ عرش سب سے بڑی مخلوق ہے, بڑی ہی معزز جگہ ہے جس کو اللہ العرش الکریم کہتے ہیں, لیکن وہ کتنا بڑا عرش ہے جس کو ایک جگہ پر اللہ تعالیٰ العرش العظیم بھی کہتے ہیں, لیکن یہ عرش عظیم ہو یا عرش کریم ہو اس سے اللہ کی عظمت ہمارے نظر میں نمایاں, کیونکہ اللہ فرماتے ہیں لا الہ الا ہوا رب العرش الکریم, اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق, اس سے اللہ کی توحید ثابت ہوتی ہے, اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے کیونکہ اللہ عرش کریم کا بھی رب ہے. دوسرے آیت میں اللہ فرماتے ہیں اللہ لا الہ الا ہوا رب العرش العظیم, اللہ وہ ہے جس کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں, وہ عرش عظیم کا بھی رب ہے. تو اتنی بڑی بڑی مخلوقات کا ذکر کر کے اللہ اپنی عظمت اصل میں اپنی معرفت کرانا چاہتے ہیں اور اپنی توحید کو ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ کون ہے اللہ کے علاوہ جن کو تم معبود بناتے ہو, جن کے بارے میں تم الٹے سیدھے خیالات رکھتے ہو, وہ یہ کر سکتے ہیں, یہ کر سکتے ہیں, حاجت روائی کر, کون ہے جو ان چیزوں کو پیدا کر سکے, کون ہے جو ان چیزوں کو تمہارے لیے مسخر کر سکے, یہ ہے بنیادی مقصد ان بڑی بڑی نشانیوں کا. اور اللہ تعالیٰ ہمیں بار بار غور کرنے کی دعوت دیتے ہیں, اللہ کی نشانیوں میں غور کرو, تو یہ مقصد ہے ان چیزوں کو قرآن کریم میں پیش کرنے کا. یہ نہیں ہے کہ انسان ان چیزوں میں پڑھ کر انہی کو ہی مسبب سمجھنا شروع کر دے کہ یہی مؤثر ہیں اور پھر انسان انہی چیزوں پر توکل شروع کر دے اور انسان بس یہ انسان ایک چیز دریافت کر لیتا ہے. صرف انسان کو یہ پتہ لگتا ہے کہ اللہ نے یہ جو سسٹم بنایا ہے اس سسٹم کی تھوڑی سی معرفت انسان کو ہوتی ہے, انسان سمجھنا شروع کر دیتا ہے اب شاید اب یہ پوری کائنات کو میں سمجھ گیا ہوں. اب مثلا جیسا کل بات ہو رہی تھی بارش کے بارے میں, اگر ایک انسان موسم میں غور کر کے ہواؤں میں غور کر کے, اللہ نے ایک سسٹم بنایا ہے اس سسٹم کی انسان کو 0.001% تھوڑی سی معرفت ہو جائے اللہ کے دیے ہوئے علم سے, اللہ کی دی ہوئی ذہانت سے, اب انسان سمجھنا شروع کر دے کہ بارش تو میں برساتا ہوں, یہ کتنی بڑی بے وقوفی ہے. انسان اللہ نے ایک سسٹم بنایا ہے, نسل انسانی آگے بڑھتی ہے, انسان کچھ تھوڑا بہت ان چیزوں کی انسان کو معرفت ہو جائے بہت تھوڑی سی, انسان سمجھنا شروع کر دے خالق تو میں بن گیا ہوں, بچے کی پیدائش میں کوئی مشکلات ہیں,
अल्लाह ने इंसान को सलाहियत दी, इंसान ने तजर्बात किए, इंसान को अंदाज़ा हुआ कि ये बीमारी आ रही है, ये मसला बन रहा है, उसका इलाज भी अल्लाह ताला हमें सुझाते हैं। अल्लाह की दी हुई सलाहियत से हम उसका इलाज तलाश करते हैं, तजर्बे करते हैं। वो अल्लाह की दी हुई सलाहियत है, अल्लाह ने हमें पैदा किया है, अल्लाह ने हमें सलाहियत दी है। हम एक चीज़ डिस्कवर करते हैं और फिर हम कहना शुरू कर दें कि अब तो पैदा करने के अंदर हमारा हाथ हो गया। ये तो ऐसी बात है जैसे माँ बाप समझे कि असल पैदा करने वाले तो हम हैं, हालांकि बच्चों की पैदाइश में माँ बाप का किस हद तक किरदार है। बिल्कुल वही किरदार है कि ज़मीन में पानी दिया जाता है और वो जो दरख्त और बागात और खेतियाँ उगती हैं उसके अंदर ज़मीन का क्या किरदार है, उसके अंदर पानी का क्या किरदार है। असल तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से तख्लीक होती है, तो इन्हीं चीज़ों की तरफ तवज्जो दिलाना मकसूद है कुरान करीम में इन चीज़ों के ज़िक्र से। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं वल अर्ज़ मददनाहा, जिस तरह अल्लाह ताला ने आसमानों का ज़िक्र किया, सितारों का ज़िक्र किया, सितारों के दो मकासद ज़िक्र किए, अब अल्लाह ताला ज़मीन का ज़िक्र कर रहे हैं और ज़मीन को भी हमने फैला दिया। तो ज़मीन अल्लाह की बहुत बड़ी मखलूक है, अल्लाह इन मखलूकात के ज़िक्र से अपनी अज़मत, अपनी तौहीद, अपनी शान नुमाया कर रहे हैं। और अल्लाह कहते हैं अल्लाह की इन मखलूकात में गौर करो, और ज़मीन को हमने फैला दिया, हमने लंबा कर दिया, हमने फैला दिया उसको। व अलकीना फ़ीहा रवासिया, और हमने डाल दिया उसमें रवासिया, गाड़ी हुई चीज़ें, पहाड़। ज़मीन में अल्लाह ने पहाड़ डाल दिए हैं। यहाँ अल्लाह ताला ने पहाड़ों के लिए लफ्ज़ रवासी इस्तेमाल किया है, रवासी जमा है रासिया तुम, और रासिया कहते हैं गाड़ी हुई चीज़ को, वरना पहाड़ों के लिए लफ्ज़ जिबाल इस्तेमाल होता है, जबल की जमा जिबाल। और भी अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, तऊद वगैरह, जबल। यहाँ रवासिया इस्तेमाल किया, तो रवासिया ये जमा है रासिया तुम की, रासिया गाड़ी हुई चीज़, वल जिबाल अरसाहा, पहाड़ों को अल्लाह ने गाड़ दिया, तो गाड़ी हुई चीज़। तो अल्लाह ने गोया कि यहाँ अपनी एक बहुत मज़बूत तख्लीक पहाड़ का, पहाड़ों का ज़िक्र किया, और पहाड़ों को उस नाम से अल्लाह ने ज़िक्र किया जिससे पता लगता है अल्लाह ने पहाड़ों को किस अंदाज से ज़मीन के अंदर अल्लाह ने रखा है। अल्लाह ने पहाड़ों को ऐसे करके रख नहीं दिया ऊपर से ज़मीन, अल्लाह ने पहाड़ों को बाकायदा गाड़ा है ज़मीन के अंदर, जैसे मेघ को गाड़ा जाता है खैमा के लिए या जानवर को बांधने के लिए या किसी मकसद के लिए मेघ गाड़ी जाती है। कैसे मेघ गाड़ी जाती है, लंबी मेघ होती है तो उसका थोड़ा हिस्सा ज़मीन के अंदर नहीं होता, उसका आधा हिस्सा ज़मीन के अंदर नहीं होता, उसका आधे से ज़्यादा हिस्सा ज़मीन के अंदर गाड़ दिया जाता है। ये कैफियत पहाड़ों की है, पहाड़ गाड़े हुए हैं ज़मीन के अंदर ताकि ज़मीन को कंट्रोल करें और ज़मीन के अंदर हरकत ना पैदा हो जाए और ज़मीन को कहीं वो ज़मीन कहीं चली ना जाए। पहाड़ों के ज़रिए अल्लाह ने कंट्रोल किया है हमें। ये चीज़ें अब तक हमने ये चीज़ें अपने मुशाहिदे से, अपने तजर्बे से ये चीज़ें दरियाफ्त कर ली हैं या नहीं, हम कर पाए अभी तक पूरे तरीके से इन चीज़ों को एक्सप्लोर कर सके हैं या नहीं कर सके, वो अल्लाह जिसने इन चीज़ों को पैदा किया है उससे बढ़कर कौन जान सकता है। अला यअलमु मन खलक, क्या वो नहीं जानेगा जिसने पैदा किया। वहुवल लतीफ़ुल ख़बीर, और वो बहुत बारीक भी इनकी है, ख़बरदार भी है। और अल्लाह जो बात बताते हैं वो अल्लाह ताला ने कुरान को नसीहत की किताब बनाया, साइंसी किताब नहीं बनाया, साइंसी तफसीलात नहीं होती, लेकिन अल्लाह जो बताते हैं, जो इशारा करते हैं, वो चीज़ होती 100% सही है, हमें समझ आए या ना आए उसमें हकीकत होती है 100%। उसी तरह होता है जिस तरह अल्लाह फरमाए, क्योंकि अल्लाह से बेहतर कोई नहीं जानता, क्योंकि पैदा अल्लाह ने किया है, ये सारा सिस्टम अल्लाह ने बनाया। तो अल्लाह फरमाते हैं ज़मीन को हमने फैला दिया है और ज़मीन के अंदर हमने पहाड़ गाड़ दिए हैं। अब पहाड़ों की हैसियत वो गाड़ी हुई चीज़ की है, जैसे मेघ गाड़ी जाती है। अब पहाड़ों को गाड़ा क्यों गया है, इसकी क्या हिकमत है, अल्लाह की तरफ से दावत है। अल्लाह ने इंसान को पैदा किया, अल्लाह ने इंसान को सलाहियत दी है, इंसान अल्लाह की दी हुई सलाहियत से गौर करे, लेकिन गौर करके वो इन्हीं चीज़ों को सब कुछ समझना ना शुरू कर दे, बल्कि इंसान के दिल में इन चीज़ों पर गौर करने से अल्लाह की अज़मत नुमाया होनी चाहिए और अल्लाह पर ईमान मजबूत होना चाहिए और अल्लाह के सामने अपनी आजजी वो वाजे होनी चाहिए। वह अम्बतना फ़ी है मिन कुल्ली शई मौजून, और हमने उगाया फ़ी है इस ज़मीन में मिन कुल्ली शई मौजून, हर शय मौजून। मौजून का मतलब
मुनासिब कह सकते हैं जी, अपनी जगह पर रखी, मौजू जो उसकी जगह है वहां पर रखी, फला चीज बड़ी मौजू है, हर चीज एक मुनासिब है, ना कोई चीज ज्यादा है ना कोई चीज यानी इतनी ज्यादा नहीं है कि वो चीज हमारे लिए वबाल बन जाए, और कोई चीज कम भी नहीं है कि उसका कम होना हमारे लिए नुकसानदेह बन जाए। अल्लाह ने हर चीज़ को मौजू और मुनासिब बनाया है। ज़मीन के अंदर पानी है, अब अल्लाह ने जितना पानी रखा है वो पानी बड़ा मुनासिब है, वो पानी ज़्यादा हो जाता तो ज़मीन रहने के काबिल ना होती, वो पानी कम हो जाता तो फिर ज़मीन रहने के काबिल ना होती। अल्लाह ने हवाओं का सिस्टम बनाया है, हवाएँ ज़्यादा तेज़ चला करती, जैसे बाज ऐसे सियारे भी हैं की वजह से ज़िंदगी मुमकिन नहीं है, और बाज़ ऐसी जगह हैं जहाँ हवाएं हैं ही नहीं, या हवाएं हैं तो इतनी तेज़ नहीं चलती, आहिस्ता चलती हैं, वो आहिस्ता चलने की वजह से ज़मीन वहाँ ज़िंदगी मुमकिन नहीं है। दर्जा हरारत हमारे यहाँ जो है वो एक एक मखसूस मकदार का है ज़मीन में, अगर वो उससे ज़्यादा हो जाए तो रहना मुमकिन ना हो, अगर वो उससे कम हो जाए तो ठंड बहुत ज़्यादा हो जाए। तो अल्लाह ने हर चीज़ बड़ी मुनासिब बड़ी हिसाब के साथ बनाई है, और अल्लाह से बेहतर कौन जानता है। इसी तरह अल्लाह ने ज़मीन के अंदर जो जो मादनियात रखी, जो जो चीज़ें रखी, अल्लाह ने हर चीज़ एक हिसाब के साथ रखी है। जो जो मखलूक़ात पैदा की, अब लोग कहते हैं जी आबादी ज़्यादा हो गई है, पानी कम हो गया है, ये हो गया है, वो हो गया है, अब लोग खाएंगे कहाँ से, लोग पियेंगे कहाँ से। भाई जब इंसान ने इतनी तरक्की नहीं की थी साइंस की, तो तब इंसान कहाँ से खाता था। जब इंसान बालिग और बड़ा नहीं होता, जब वो इंसान सोचना शुरू करता है मैं कहाँ से कमाऊँ कहाँ से खाऊँ, जब इंसान बच्चा होता है तो वो बच्चे को कौन खिलाता है, जो बच्चे को खिलाता है वही बड़े को भी खिलाता है। अल्लाह ने ज़मीन के अंदर जो चीज़ पैदा की है मुनासिब पैदा की है। अल्लाह ने ज़मीन को ऐसा बनाया, अल्लाह फरमाते हैं ज़मीन को हमने ऐसा बनाया है कि ये ज़िंदा इंसानों के लिए भी काफ़ी है और मुर्दा इंसानों के लिए भी काफ़ी है। जितने इंसान इसमें ज़िंदा होंगे ज़मीन उनको काफ़ी होगी, जितने इंसान मर जाएंगे ज़मीन उनको भी काफ़ी होगी। सूरह मुरसलात में अल्लाह ताला फरमाते हैं अलम नजअलिल अर्ज़ किफ़ाता, क्या हमने ज़मीन को समेटने वाली नहीं बनाया, अहया व अमवाता, जिंदों को भी और मुर्दा लोगों को भी, मुर्दों के लिए जितने मुर्दे हो जाएँ उनके लिए ज़मीन उनको भी समेट लेती है, और जितने ज़िंदा हों ज़मीन उनको भी समेट लेती है। अल्लाह ने हर चीज़ हिसाब के साथ पैदा की है। अब हम कहें कि जी वो आबादी ही इतनी ज़्यादा हो जाएगी, हमें आबादी को कंट्रोल करना पड़ेगा वरना हम खाएंगे कहाँ से। जिस अल्लाह ने पैदा किया है उस अल्लाह ने उतना मुनासिब रिस्क भी पैदा किया है, ना वो ज़्यादा है ना वो थोड़ा है। अल्लाह ने हर चीज़ को एक तवाज़ुन के साथ, हाँ इसका सही जो लफ्ज़ होना चाहिए तवाज़ुन, मौज़ून उर्दू में मौज़ून तवाज़ुन के माने में इस्तेमाल करते हैं, तवाज़ुन के साथ अल्लाह ने हर चीज़ को, मुझे लफ्ज़ नहीं मिल रहा था, तवाज़ुन के साथ अल्लाह ने हर चीज़ को पैदा किया है। अब आप कहेंगे अगर हर चीज़ तवाज़ुन के साथ है तो फिर ज़मीन के अंदर सैलाब क्यों आ जाता है, वो तो अल्लाह की तरफ से सजा होती है। जिस अल्लाह ने तवाज़ुन बनाया है वो अल्लाह सजा देने के लिए किसी चीज़ की ज़्यादती करके सजा दे सकता है, किसी चीज़ की कमी करके सजा दे सकता है, कभी कहत भी तो हो जाता है। अब कहत होना वो अल्लाह के ख़जानों में कोई कमी नहीं है, वो अल्लाह की तरफ से सजा है। जिस तरह एक इंसान अल्लाह को राज़ी करता है तो आसमान ज़मीन की बरकतें अल्लाह खोल देते हैं। वलो अन्ना अहलल क़ुरा आमनु वत्तक़ौ लफतहना अलैहिम बरकातिम मिनस समाई वल अर्ज़, अगर बस्तियों वाले ईमान ले आते अल्लाह का तक्वा इख्तियार करते हम आसमान ज़मीन की बरकतें इनके लिए खोल देते। वलाकिन कज़्ज़बू, लेकिन जब उन्होंने जुठलाया फ़अख़ज़नाहुम बिमा कानू यक्सिबून, तो हमने उनको उनकी बुरे अमाल की वजह से उनकी कमाई की वजह से हमने उनको पकड़ लिया। कहत आ जाता है अल्लाह की नाफरमानी को, जो भी हम पर मुसीबत आती है हमारे बुरे अमाल की वजह से आती है। वो माँ असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम, वो किसी चीज़ की तुगयानी की वजह से हो या वो किसी चीज़ की कमी की वजह से हो, अल्लाह ने हर चीज़ को तवाज़ुन के साथ पैदा किया। अल्लाह ने देखें ज़मीन को कंट्रोल किया है, अब आपके ज़मीन के अंदर जलजिला क्यों आ जाता है, वो भी हमारे लिए सज़ा है, वो सज़ा के तौर पर आता है। वरना अल्लाह ने ज़मीन को ज़मीन की हरकत को कंट्रोल किया हुआ है पहाड़ों के ज़रिए और तरीक़ों से, वो जलजले कुर्बे क़यामत ज़्यादा हो जाएंगे क्योंकि अल्लाह की नाफरमानी ज़्यादा होगी, कुर्बे क़यामत जलजले भी ज़्यादा आएंगे, अल्लाह के अज़ाब भी ज़्यादा आएंगे। तो अल्लाह ने हर चीज़ को तवाज़ुन के साथ पैदा किया, जितनी मादनियात हैं जितनी गैसेस हैं जो जो चीज़ें हैं ज़मीन के अंदर, हर चीज़ एक मखसूस तवाज़ुन के साथ एक लगे बंदे हिसाब के साथ।
हमें तो यही नहीं पता कि चीज़ें ज़मीन के अंदर क्या क्या हैं और कौन सी चीज़ कितनी ज़्यादा हो तो नुकसानदेह होगी हमारे लिए, कितनी कम हो तो हमारे लिए नुकसानदेह होगी। बाकी जो अल्लाह ने हर चीज़ तवाज़ुन के साथ पैदा की है, इसका मतलब ये नहीं है कि इंसान ज़मीन में कुछ भी ना करे, इंसान बस बैठ जाए और अल्लाह पे तवक्कुल करके इंसान के मेरे घर में मेरा रिस्क पहुँच जाएगा, वो एक अलग बात है। अल्लाह ताला ने हमें उसके लिए हाथ पैर मारने का हुक्म दिया, वो एक अलग मौजू है। अल्लाह पे तवक्कुल करने का मतलब ये नहीं है कि इंसान बस घर में बैठ जाए और इंसान कोई तदबीर ना करे, कोई मेहनत ना करे। इंसान को अपनी तदबीर करनी है, अपनी कोशिश करनी है, लेकिन इंसान को नतीज तवक्कुल अल्लाह पे करना। अल्लाह ने हर चीज़ तवाज़ुन के साथ, मौजूनियत के साथ पैदा की है। बहुत अजीम आयत है, हर आयत ही बड़ी अजीम है, बहुत गहरी आयत है। वजअलना लकुम फीहा मईशा, और हमने बनाई तुम्हारे लिए, हमने बनाया तुम्हारे लिए फीहा, इसमें, इस ज़मीन में मईश, मईशत का सामान, सामान ज़िंदगी। अल्लाह तो यही कहते हैं ना, अल्लाह ताला कहते हैं कि क़यामत अल्लाह का अज़ाब है। अल्लाह कहते हैं अल्लाह के अज़ाब आने से पहले पहले अपनी इस्लाह कर लो। जब लोग नेक होंगे ना दुनिया में, अल्लाह से डरने वाले होंगे, तो क़यामत आएगी नहीं, क्योंकि क़यामत अल्लाह का अज़ाब है। ठीक है, तो क़यामत बदतरीन लोगों पर आएगी। जब क़यामत आएगी उस वक्त दुनिया में कोई एक भी मुसलमान नहीं होगा। तो हम ये कहें कि लोग अल्लाह के अज़ाब से बचने के लिए लोग नेकी करें ताकि क़यामत ना आए, क़यामत आनी ही तब है जब दुनिया में मुसलमान ख़त्म हो जाएंगे। बल्कि आप ये समझिए कि दुनिया में मुसलमानों की मौजूदगी इस दुनिया वालों पर अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है। जब तक मुसलमान बाकी हैं तो ये बड़े बड़े अजाब और क़यामत और ये चीज़ें नहीं आ सकती। ये मुसलमानों की मौजूदगी का फ़ायदा है। बहरहाल नेक लोगों की मौजूदगी का फ़ायदा होता है। नबियों की मौजूदगी की वजह से कौमों पर अजाब नहीं आता, और सिर्फ नबी नहीं, नेक लोगों की मौजूदगी की वजह से भी अजाब नहीं आता। सूरह अनफाल में अल्लाह फरमाते हैं وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ। اللہ لوگوں کو عذاب نہیں دیں گے جب تک اے نبی آپ ان میں موجود ہیں، اللہ انہیں عذاب نہیں دیں گے۔ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ، اور اللہ انہیں اس وقت تک بھی عذاب نہیں دیں گے، وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، جب تک کہ لوگ اللہ سے استغفار کرتے ہیں۔ تو استغفار کرنے والوں کی وجہ سے بھی عذاب ٹلا رہتا ہے۔ یعنی کچھ لوگ ایک علاقے میں استغفار کرنے والے ہوتے ہیں، ان استغفار کرنے والوں کی وجہ سے ان پر بھی، और ऐसे लोगों पर भी जो उनके साथ रहते हैं और इस्तिग़फ़ार नहीं करते, उन पर अज़ाब टला रहता है इस्तिग़फ़ार करने वालों की बरकत से। तो नेक लोगों की एक बरकत होती है, नेकी की एक बरकत होती है, गुनाह की एक नहुसत होती है। बाज़ दफ़ा नेकी की बरकत से गुनाहगार भी फ़ायदा उठा लेता है, और बाज़ दफ़ा गुनाह की नहुसत वो अल्लाह के एक नेक बंदे को भी लपेट में ले लेती है। अगरचे गुनाह की नहुसत अगर अल्लाह के नेक बंदे को भी अपनी अगर वो लपेट में ले ले, तो फिर क़यामत के दिन जब अल्लाह लोगों को उठाएंगे तो फिर अल्लाह ताला नेक शख्स के साथ अलग मामला करेंगे, बुरे शख्स के साथ अलग मामला करेंगे। बेटा इस माने में मैं कह रहा हूँ कि किसी नेक शख्स की नेकी से गुनाहगार को भी फ़ायदा हो जाता है। रिकॉर्डिंग इन प्रोग्रेस। ऐसे जैसे मैंने कहा कि अगर एक नेक शख्स मौजूद हो दुनिया में किसी इलाके में, तो नेक लोगों की मौजूदगी की वजह से उस इलाके में अज़ाब नहीं आता। अगर जो उस इलाके में गुनाहगार मौजूद हों, जैसे मैं अभी मैंने कुरान की आयत पढ़ी है, वमा कान अल्लाहु मुअज़्ज़िबहुम वहुम यस्तग़फ़िरून, अल्लाह एक कौम को अज़ाब नहीं देंगे अगर उनमें इस्तिग़फ़ार करने वाले मौजूद हैं। इसी तरह एक आयत में वमा कान रब्बुका लियुहलिकल क़ुरा बिज़ुल्मिन वअहलुहा मुस्लिहून, अल्लाह किसी बस्ती को उनके ज़ुल्म की वजह से हलाक नहीं करेंगे अगर उस बस्ती में इस्लाह करने वाले मौजूद हैं। यानी एक बस्ती में ज़ालिम भी मौजूद है और उसी बस्ती में इस्लाह करने वाले भी मौजूद हैं। तो इस्लाह करने वालों की बरकत से उन बस्तियों में ज़ालिमों के जुल्म के बावजूद अल्लाह उस बस्ती को हिलाक नहीं करते। और अगर अल्लाह की नाराज़गी ज़्यादा हो जाए जुल्म करने वालों के जुल्म की वजह से, फिर अल्लाह हर चीज़, हर फैसला तो अल्लाह का होता है। फिर अल्लाह को ऐसी सूरत बनाते हैं कि वो नेक लोग, इस्लाह करने वाले लोग उस बस्ती से निकल जाएंगे इसी तरीके से, फिर अल्लाह अज़ाब भेजते हैं। जैसे अल्लाह ने जब नबियों की कौमों पर अज़ाब आया, तो अक्सर अल्लाह ने नबियों को पहले उस कौम से निकाल दिया। हज़रत लूत का किस्सा मशहूर है, जब उनको उस कौम पर अजाब आने लगा, अल्लाह ने हज़रत लूत और उनके रिश्तेदारों से कहा कि वो निकल जाएं। वो निकल गए, पीछे से कौम वालों पर अजाब आया, उनको उनके गुनाहों की वजह से उनको ये बात समझ नहीं आती। चले बहरहाल वजअलना लकुम फीहा मईशा, और बनाए
बनाई हमने तुम्हारे लिए फीहा इसमें इस ज़मीन में माईशा मईशत का सामान, ज़िंदगी गुजारने का सामान। ए इंसानों, अल्लाह अपने अजीम एहसानात अल्लाह बता रहे हैं कि ए इंसानों, अल्लाह ने सिर्फ तुम्हें पैदा नहीं किया, अल्लाह ने तुम्हारे अलावा बहुत सारी मखलूकात को भी पैदा किया है। और देखो अल्लाह ने तुम्हारे लिए क्या क्या बनाया है। अल्लाह ने तुम्हारे लिए आसमान बनाया, अल्लाह ने तुम्हारे लिए ज़मीन बनाई, अल्लाह ने तुम्हारे लिए सितारे बनाए, अल्लाह ने तुम्हारे लिए पहाड़, अल्लाह ने तुम्हारे लिए ज़मीन में हर चीज़ तवाज़ुन के साथ पैदा की। और अल्लाह ने, अल्लाह फरमाते हैं कि ऐ इंसानों, हमने तुम्हारे लिए ज़मीन में ज़िंदगी गुजारने के सामान बनाए। इंसान इस ज़मीन में ज़िंदगी गुजारता है और बड़े अच्छे तरीके से, बड़ी ऐशो इशरत से ज़िंदगी गुजारता है। तो अल्लाह ने ज़मीन में ज़िंदगी गुजारने का सामान, इंसान के लिए रोज़ी रोटी, इंसान अपनी ख़ुराक, अपना खाना पीना, अपने ज़ीस्त का सामान इंसान ज़मीन के अंदर करता है। और अल्लाह ने चीज़ें रखी हैं और वाफर रखी हैं। इंसान तगोदो करता है और फिर अल्लाह की तरफ से इंसान को वो चीज़ें मिलती हैं। कुछ लोग ज़्यादा मेहनत करते हैं, अल्लाह ने हिसाब का देना होता है। कुछ लोग थोड़ी मेहनत करते हैं, अल्लाह ने उनके लिए ज़्यादा लिखा होता है। ये तो अल्लाह की तकसीम है। इस तकसीम में ज़रूरी नहीं इंसान जितनी मेहनत करेगा इंसान को उतनी रोज़ी मिलेगी, ये कोई ज़रूरी नहीं है। अल्लाह यबसुतुर रिज़्क लिमन यशाउ व यक़दिर, अल्लाह जिसके लिए चाहता है रिज़्क फैला देता है और जिसके लिए चाहता है रिज़्क तंग कर देता है। और ये अल्लाह की तरफ से आजमाइश है। इंसान कोशिश करता है तो ज़रूरी नहीं इंसान को कोशिश के मुताबिक मिले दुनिया में, आखिरत में इंसान को कोशिश के मुताबिक मिलता है। दुनिया में इंसान को ज़रूरी नहीं है कोशिश के मुताबिक मिले, कोशिश से कम भी मिल सकता है आजमाइश के लिए, कोशिश से ज़्यादा भी मिल सकता है और बग़ैर मेहनत किए भी मिल सकता है दुनिया में। आखिरत में कोशिश के बग़ैर नहीं मिलता, कोशिश के मुताबिक ही मिलता। तो अल्लाह फरमाते हैं कि बनाई हमने तुम्हारे लिए इस ज़मीन में ज़िंदगी गुजारने का सामान बनाया। वमल लस्तुम लहू बिराज़िक़ीन, और जिनको नहीं हो तुम उनके लिए रिस्क देने वाले। वमन, और जिन्हें लस्तुम, लस्तुम लैसा से, लस्तुम नहीं हो तुम लहू जिसके लिए बिराज़िक़ीन रिस्क देने वाले। क्या मतलब? यानी हमने इस ज़मीन में तुम्हारे लिए भी रोज़ी ज़िंदगी गुजारने का सामान बनाया और उनके लिए भी ज़िंदगी गुजारने का सामान बनाया जिन्हें तुम रिज़्क नहीं देते। क्या मतलब? यानी देखिए, इंसान जब, अल्लाह ने इंसान को सलाहियत दी है, जब इंसान उस सलाहियत को, अल्लाह की दी हुई सलाहियत को इस्तेमाल करता है, सबसे पहले इंसान खुद अल्लाह की मखलूक है। अल्लाह का एहसान है, अल्लाह ने इंसान को पैदा किया और इंसान बनाया, फिर अल्लाह ने इंसान को सलाहियतें दी। इंसान अल्लाह की दी हुई सलाहियत से इंसान जो है वो मेहनत करता है, अल्लाह उसको रिज़्क देते हैं। इंसान समझता है कि अब मैं अपना रिज़्क खुद पैदा कर दूँ। इंसान अल्लाह की मखलूक है, अल्लाह का एहसान, अल्लाह ने इंसान को पैदा किया है और इंसान बनाया है। अल्लाह इंसान को इंसान के बजाय कुछ और बना देता, इंसान कुछ नहीं कह सकता था। अगर अल्लाह इंसान को पैदा ही ना करता, इंसान कुछ नहीं कह सकता था। अगर अल्लाह इंसान को पैदा कर देता लेकिन कुछ और बना देता, इंसान फिर भी कुछ नहीं कह सकता था। अल्लाह ने इंसान को पैदा भी किया है और इंसान भी बनाया है, और उसके साथ अल्लाह ने इंसान को आला तरीन सलाहियतें भी दी हैं, बेहतरीन अल्लाह ताला ने इंसान को आज़ाब भी दिए हैं, अक़ल भी दी है बेहतरीन। ये सारी अल्लाह के एहसानात हैं। इंसान अल्लाह के दी हुई इन सलाहियतों से फ़ायदा उठाकर इंसान जब अपने लिए रोज़ी का सामान करता है, वो रोज़ी का सामान जिस ज़मीन से इंसान करता है, वो ज़मीन, उस ज़मीन में मौजूद जिन चीज़ों से इंसान करता है, वो चीज़ें सब अल्लाह की मखलूक है। इंसान ख़ुद अल्लाह की मखलूक है, इंसान की सलाहियत अल्लाह की मखलूक है। इंसान जब वो अपने लिए समान ज़ीस्त हासिल करता है तो इंसान धोखे में मुबतला हो जाता है कि मैंने अपने लिए रिज़्क खुद पैदा किया है, मैंने अपने लिए रिज़्क खुद कमाया है, मैं खुद अपने लिए रिज़्क रोटी पैदा कर सकता हूँ और मैं ज़ोरे बाज़ू से सब कुछ हासिल कर सकता हूँ, मुझे कौन रोक सकता है। इंसान के अंदर तकब्बुर पैदा हो जाता है, गुरूर पैदा हो जाता है। जितना अल्लाह का इनाम इंसान पर होता रहता है, उतना इंसान के अंदर इल्ला माशा अल्लाह गुरूर और तकब्बुर पैदा हो जाता है। अल्लाह ताला सूरह कलम में, जो पहली सूरत है सूरह अलक में, अल्लाह फरमाते हैं कल्ला इन्नल इंसान लयतगा अर्राहु इस्तगना, हरगिज़ नहीं, बेशक इंसान अलबत्त सरकश हो जाता है जब वो अपने आप को गनी पाता है, अर्राहु इस्तगना। तो ये बहुत बड़ी कमज़ोरी है इंसान की। फिर इंसान ये समझता है कि मैं सिर्फ अपने लिए रिज़्क रोटी पैदा नहीं कर रहा, मैं
अपने नौकरों चाकरों के लिए भी मैं रोज़ी पैदा कर रहा हूँ, अपने ग़ुलामों के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने जानवरों के लिए मैं जो है वो चारा काट के ला रहा हूँ, मैं ये कर रहा हूँ, मैं ये कर रहा हूँ, वो मैं वो इंसान के अंदर मज़ीद गुरूर, मज़ीद तकब्बुर पैदा होता है। अल्लाह ताला या इंसान की हकीकत याद दिला रहे हैं कि लोगों, तुम्हारा रिस्क भी तुमने पैदा नहीं किया, अल्लाह ने पैदा किया। तुम्हें अल्लाह ने पैदा किया, तुम्हें इंसान अल्लाह ने बनाया, तुम्हें सलाहियतें अल्लाह ने दी, तुम अल्लाह की मखलूक होकर अल्लाह की सलाहियत दी हुई सलाहियतें इस्तेमाल करके जो अल्लाह ने तुम्हारे अंदर पैदा की हैं, अल्लाह की पैदा करदा ज़मीन से, अल्लाह की पैदा करदा चीज़ों से जब तुम अपने लिए रिज्क का सामान हासिल करते हो तो तुम समझते हो कि तुमने अपने लिए रोज़ी का इंतज़ाम किया, तुमने नहीं किया, अल्लाह ने तुम्हारे लिए सामान ज़ीस्त बनाया है, अल्लाह ने तुम्हारे लिए ज़िंदगी गुजारने का सामान बनाया, और सिर्फ तुम्हारे लिए नहीं बनाया, उनके लिए भी जिन्हें तुम रिज्क नहीं देते, लेकिन महजूफ़ है, तुम समझते हो कि मैं उन्हें रिस्क देता हूँ। इंसान समझता है मैं अपने आप को भी खिला रहा हूँ, अपने बीवी बच्चों को भी मैं खिला रहा हूँ। अल्लाह कहते हैं ना तू अपने आप को खिला रहा है, ना तू अपने बीवी बच्चों को खिला रहा है, तुझे भी मैं खिला रहा हूँ, तेरी बीवी बच्चों को भी मैं खिला रहा हूँ, ना तू अपने आप को खिला रहा है, ना तू अपने जानवरों को खिला रहा है, तुझे भी अल्लाह खिला रहा है और तेरे जानवरों को भी अल्लाह खिला रहा है। अगर तेरे मातहत कुछ गुलाम लौंडी हैं, तू अपने आप को नहीं खिला रहा, अपने गुलाम लौंडी को तू नहीं खिला रहा, तुझे भी अल्लाह खिला रहा है और तेरे गुलाम लौंडी को भी तेरा रब खिला रहा है। ये मतलब है कुरान की दीगर आयात भी हैं कि अल्लाह ताला फरमाते हैं उमा मिन दाबतिन फिल अर्ज़ इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा, सिर्फ इंसान नहीं इस ज़मीन पर चलने वाला हर चौपाया अल्लाह पर उसका रिज़्क़ है। वकाई मिन दाबतिन ला तहमिलु रिज़्क़ुहा, इस ज़मीन में कितने चौपाए हैं जो अपना रिज़्क़ उठाए नहीं फिरते, अल्लाहु यरज़ुक़ुहा व इय्याकुम, उन्हें भी अल्लाह रिज़्क़ देता है और इंसानों तुम्हें भी अल्लाह रिज़्क़ देता है। कितनी बड़ी हकीकत अल्लाह ने यहाँ बयान की है, इंसान जो है वो जब धोखे में मुबतला होता है, गुरूर में मुबतला होता है, तो इंसान फिर तबाह होता है। तो अल्लाह फरमाते हैं कि तुम्हारे लिए ये ज़मीन में ज़िंदगी का सामान हमने पैदा किया, और जिन्हें तुम रिस्क नहीं देते, तुम्हारे मातहत जानवर हों या लोग हों, बीवी बच्चे हों, उन्हें भी तुम रिस्क नहीं देते, वो हमने रिस्क का सामान पैदा किया है, तुम्हारे हाथ से दिलवा दिया हो तो अलग बात है। वइन मिन शैइन इल्ला इंदना खज़ाइनुहु, और नहीं है कोई भी शय इल्ला मगर इंदना हमारे पास खज़ाइनुहु उसके ख़जाने हैं। असल में ये जो इस किस्म की आयात है अल्लाह की अज़मत अल्लाह की शान, इसको तौहीद के दलाइल कहते हैं। ये कुरान करीम भरा पड़ा इन किस्म की आयात से, इससे अल्लाह की अज़मत और अल्लाह की तौहीद साबित होती है हमारे लिए। ये बहुत बड़ी, ये असल में हैं निशानियाँ बड़ी बड़ी अल्लाह जिसकी तरफ हमारी तवज्जो दिलाते हैं इंसानों की। ये अकली दलाइल है अल्लाह के रब होने के और अल्लाह के अकेले होने के। अल्लाह फरमाते हैं कि कोई भी शय नहीं है इस दुनिया में मगर हमारे पास उसके ख़जाने हैं। दुनिया में कोई चीज़ें ऐसी हैं जो बड़ी सस्ती सी हमें लगती हैं, थोड़ी कीमत में ज़्यादा चीज़ें आ जाती हैं। कई चीज़ें ऐसी बहुत महंगी हैं, इतनी महंगी हैं कि इंसान करोड़ों अरबों देकर बहुत थोड़ी सी वो चीज़ हासिल कर पाता है, और इंसान कहता है कि सोना चांदी है और इस किस्म की चीज़ें हैं। अब तो ऐसी मादनियात और ऐसी चीज़ें हैं दुनिया में, यूरेनियम और इस किस्म की चीज़ें जो हम कहते हैं बहुत कीमती हैं, बहुत कीमती हैं, इंसान अरबों खरबों इस्तेमाल करके भी बहुत थोड़ी सी वो चीज़ हासिल कर सकता है। अल्लाह कहते हैं कि ये महदूदियत इंसान के लिए है, अल्लाह के पास तो हर शय के ख़जाने हैं, ला महदूद, कोई ऐसी शय नहीं है हमारे नज़दीक वो सस्ती हो या महंगी हो, महंगी तरीन हो, हमने कभी वो चीज़ बहुत ज़्यादा देखी ना हो, अल्लाह के पास तो हर चीज़ के लामहदूद ख़जाने, सोना हो चांदी हो जो मर्ज़ी हो। वमा नुनज़िलुहु इल्ला बिक़दर मालूम, और नहीं हम नाजिल करते उसको मगर एक मालूम अंदाज़े के साथ। हम दुनिया में हमने उसको उतारा है, किसी चीज़ को थोड़ा उतारा है, उसके पीछे अल्लाह की अपनी हिकमत है, अल्लाह को पता है मैंने क्यों उस चीज़ को थोड़ा उतारा है, किसी को ज़्यादा उतारा है वो अल्लाह, उसके पीछे अल्लाह की अपनी हिकमत है, अल्लाह को पता है ज़्यादा क्यों उतारा है। चलें इसी पर बस करते हैं। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।